हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक और वीडियो लेकर के आ गया हूँ। इस वीडियो में आपको जो प्रिंटर के जो प्रिंट करने की जो प्रॉब्लम आती है, अक्सर सभी के साथ आती है, आपके साथ भी ये हो ही रहा होगा। तो इसको मैं आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा। काफी इजी इसका तरीका है, तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। मैं आपको एक एक स्टेप से इसे बताऊंगा। तो चलिए आप चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर मेरे पास जो मॉडल नंबर आप यहाँ पर देख सकते हो एप्सन L380 मॉडल का ये हमारा प्रिंटर है। फ्रेंड्स, जब भी हम इससे प्रिंट करते हैं तो इसकी जो इंडिकेट लाइट यहाँ पर आप देख रहे हो, डबल यहाँ पर पेज और इंक की दोनों की आपके यहाँ पर कलर में यहाँ पर इंडिकेट आपका दिया हुआ होगा। तो अगर आपको ये ब्लिंकिंग करता है, मतलब जब भी आप इसे कुछ भी प्रिंट करते हो और ये प्रिंट अगर नहीं होता है तो उसका क्या प्रॉब्लम होता है, तो आपको मैं इस वीडियो में पूरा बताऊंगा। एक एक स्टेप से मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, ये इसका स्क्रीन है जहाँ पर हम किसी भी चीज़ को रख के डायरेक्ट प्रिंट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आप यहाँ पर कुछ भी देखे इसे टेस्ट कर सकते हो। मैं आपको बताने के लिए यहाँ पर पेपर लगा दे रहा हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हो। मैं आपको इसे सबसे पहले टेस्ट करके दिखा देता हूँ, वरना आप लोग बोलोगे कि इसे शायद पहले से ये बना हुआ होगा, इसीलिए मैं आपको इसे पूरी तरह से चेक करके दिखा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं कोई फेक वीडियो नहीं बनाता हूँ, मैं रियल वीडियो बनाता हूँ। जब आपको वीडियो अच्छा लगता है, अगर आपको समझ में आता है, तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपको कुछ भी समझ में अगर नहीं आता है तो सबसे पहले मुझे कमेंट कीजिएगा कि आपको क्या प्रॉब्लम है इसे बनाने में। अगर आपसे ये इजीली अगर बन जाता है तो लाइक कर देना। अगर आपको इसे बनाने में कुछ प्रॉब्लम होती है तो आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए, वहाँ पर मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करते ही ऑल नोट्स को भी ऑन कर दीजिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो फ्रेंड, मैंने आपको यहाँ पर चेक करके दिखाया। यहाँ पर देख सकते हो जो लाइट है वो रन हो रही है, मतलब ये स्टार्ट हो गई है। जो एलईडी यहाँ पर जो प्रॉब्लम की जो एलईडी होती है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो पेज वाले, यानी पेज वाले ऑप्शन में ये एलईडी स्टार्ट है। तो हमारा जो इसका जो प्रॉब्लम होगा वो यहाँ पर पेज से होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो फ्रेंड्स, मैं आपको इसलिए स्क्रू सभी दिखा रहा हूँ, आपको इसे सावधानी से खोलना होगा। मैं भी आपको इसी से दिखा रहा हूँ, मैंने भी इसे एक एक स्टेप से खोला है, आपको भी इसीलिए मैंने दिखाया है। तो ऊपर में जो स्क्रू लगा हुआ होगा फ्रेंड्स, आपको उसे खोल लेना है। आप एक बात का ध्यान रखिए, जब भी आप इसे खोलोगे तो आपको सबसे पहले बिजली में जो वायर लगा हुआ होगा प्रिंटर का, उसे आपको निकाल लेना है। अगर आप डायरेक्ट इसे यूज करोगे, मतलब डायरेक्ट इसे खोलोगे, तो आपको करंट भी लग सकता है। इसलिए सबसे पहले आप प्लग को खोल लीजिएगा, उसके बाद ही आप इसे बनाइएगा। तो यहाँ पर देख सकते फ्रेंड, नीचे में भी यहाँ पर हमें एक और स्क्रू मिलता है, तो आप यहाँ पर भी इसे भी खोल लेना। मैं भी इसे खोल लेता हूँ, फिर मैं आपको इसके आगे प्रोसेस बताता हूँ। तो फ्रेंड्स, जो ऊपर का जो वायर था उसे मैंने यहाँ पर देख लिया है, वहाँ से कोई प्रॉब्लम नहीं थी। अब जो पेज की जो प्रॉब्लम होती है फ्रेंड्स, वो है यहाँ से, जो नीचे जब आप प्रिंटर को पलट दोगे, नीचे की भाग को ऊपर जब कर दोगे, तो वहाँ पर आपको इस तरह का एक बॉक्स नजर आएगा, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हो। तो आपको इसे सावधानी से निकालना होगा फ्रेंड्स। यही सबसे इम्पोर्टेंट जो इसका जो मेन पार्ट है वो है, यहाँ पर देख सकते हो। तो जो प्रिंटर की जो खराब होने के कारण जो होते हैं फ्रेंड्स, तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो इसकी जो कवर है वो उसमें काफ़ी सारा गर्दा लग गया। यहाँ पर देख सकते हो जो इंक है वो भी यहाँ पर लीक कर रही है। तो आपको इसे जितना उसके मुलायम कपड़ा से इसे साफ करना होगा, पूरी तरह से आपको यहाँ पर साफ कर लेना है। अगर थोड़ा सा भी अगर इसमें फिर से अगर डस्ट आता है तो ये खराब हो जाएगा, ये वर्क नहीं करेगा। तो इसी यहाँ पर देख सकते हो फ्रेंड्स, इसका यहीं से पेज जो होता है वो यहाँ से अंदर जाता है, प्रिंट होकर निकलता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर जो इसकी स्प्रिंग लगी हुई है, इस स्प्रिंग को आपको निकाल लेना है, दोनों स्प्रिंग को। आप जो यहाँ पर देख रहे हो फ्रेंड्स, यही है इसका मेन रोलर। आपको इस रोलर को निकालना, सावधानी से आप निकालिएगा। आप इसे धीरे से खींचोगे तो ये ऑटोमेटिक बाहर आ जाएगा, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हो, मैंने भी इसे निकाल लिया है। तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, सबसे पहले इसे साफ करना होगा। मैं आपको आगे वीडियो में बताता जाऊंगा। तो यहाँ पर देख सकते हो फ्रेंड्स, इसके अंदर में जो लोहे की जो पाइप लगी हुई रहेगी, आपको उसे सिंपली निकाल लेना है और आपको उसे पूरी तरह से साफ कर लेना होगा। अब आपको यहाँ पर इसे स्लिप करवाना है, तो इसके लिए आप यहाँ पर वेसलिन का यूज कर सकते हो। मैं यहाँ पर विक्स का यूज कर रहा हूँ। तो आपको इसे ज्यादा नहीं लगाना, आपको थोड़ा सा लगाना होगा। आपको फिर इसी जिस तरह से ये आपने खोला है उसी तरह से आपको इसे फिर वापस सेट कर देना होगा। तो अब मैं इसे लगा लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको इसे टेस्ट करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो फ्रेंड्स, इसे मैंने अब यहाँ पर लगा दिया है। स्प्रिंग जो हमारी दोनों जो स्प्रिंग मैंने खोला था उसे भी मैंने एक साथ इसे लगा दिया। तो इस कवर को आपको साफ कर लेना होगा और इसे आपको फिर से लगा देना होगा जिस तरह से आपने इसे खोला था। तो अगर आपको इसे बनाने में कुछ प्रॉब्लम होती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए फ्रेंड्स, मैं आपको जरूर से रिप्लाई कर दूंगा।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो आप स्क्रू है उससे आपको यहाँ पर लगा लेना है। कुछ इस तरीके से आपको अच्छी तरह से टाइट करना होगा। अगर आप इसे लूज अगर छोड़ते हो तो ये वर्क नहीं करेगा और आपका जो प्रिंटर है वो भी डैमेज हो जाएगा। अगर आपको थोड़ा सा भी अगर नॉलेज है प्रिंटर के बारे में तभी आप इसे खोलिएगा, वरना आप इसे रिपेयर की शॉप में ले जाना, वो आपको बना करके दे देगा। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हो जो हमने जो ये प्रिंटर है इसे मैंने लगा दिया है बिजली में। अब यहाँ पर देख सकते हो जो इसकी जो जहाँ से इंक बाहर आती है वो यहाँ पर रन कर रहा है। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो, आपको यहाँ पर हाथ नहीं लगाना होगा। अगर आप हाथ लगाते हो तो आपको बिजली लग सकती है। मैं दूर से शूट कर रहा हूँ, सिर्फ कैमरे की जो शो है उसे मैंने जूम कर दिया। तो जैसे कि यहाँ पर देख रहे हो फ्रेंड्स, अब मैं आपको यहाँ पर प्रिंट करके दिखाता हूँ। तो ये देखिए जो लाइट है वो ब्लिंकिंग नहीं हो रही है, डायरेक्ट जो पेज जिस तरह से लोड होती है उसी तरह से ये लोड हो रही है फ्रेंड्स। पेज जो पीछे में है वो यहाँ पर शायद फंस गया है तो मैं उसे निकाल लेता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हो ये अच्छी तरह से वर्क कर रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये प्रिंट भी पूरी अच्छी तरह से ये काम करने लगा है। तो फ्रेंड्स आपने देखा ये कितनी देर में वर्क करने लगा है। तो अगर वीडियो अच्छा है वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे पर दबा देगा और नोटिफिकेशन भी ऑन कर दीजिएगा। तो मैं मिल रहा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।